बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल हिकमत विद आतिफ इकबाल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ नज़ला, ज़ुकाम और छींकों के लिए दो इंतहाई आज़मूदा और आसान टोटके। मगर इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन को दबाएं और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि आप मज़ीद तिब्बी वीडियोस देख सकें। तो दोस्तों, अगर आपको नज़ला, ज़ुकाम और छींकें और इसके साथ साथ आंखों से पानी आने की बीमारी है और डॉक्टरी इलाज और महंगी अद्वियात से भी कोई अफाका नहीं हो रहा तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपके लिए लाया हूँ दो आज़मूदा और आसान टोटके जिनकी कीमत ना होने के बराबर है, लेकिन फ़ायदा बहुत है और ये चीज़ें हर घर में मौजूद होती हैं। आजमाइश शर्त है। तो चलें बढ़ते हैं अपने पहले टोटके की तरफ। दोस्तों, गिरी, जी हाँ, गिरी हर घर में मौजूद होती है। अगर आपको नज़ला, ज़ुकाम और छींकें आ रही हैं और इसके साथ आंखों से पानी भी आ रहा है और किसी भी अंग्रेज़ी दवाई से आराम नहीं आ रहा, तो गिरी का एक टुकड़ा लें और इसे थोड़ा थोड़ा करके वक्फे वक्फे से चबाते रहें। आप देखेंगे कि हर अंगेज तौर पर आप ठीक हो गए हैं। इसी के साथ बढ़ते हैं अपने दूसरे टोटके की तरफ। दोस्तों, सुबह नहार में एक चुटकी काली मिर्च पानी के साथ इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह कुछ दिन बाद आपकी बीमारी जाती रहेगी। तो दोस्तों, ये थे हमारे आज के टोटके। इनको ज़रूर आजमाएं और कमेंट करें कि ये कैसे हैं। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल हिकमत विद आतिफ इकबाल को सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को दबाएं ताकि आप मज़ीद नई वीडियोस देख सकें। शुक्रिया।